respected Rashtrapati ji, respected Sharad Pawar ji, Gulam Nabi Azad sahab, J.P. Nadda ji, all the other dignitaries present this evening, dear friends, family, and friends from the media. I consider it important to say something at the outset. You may know me very well over the years, but I myself, by temperament, am a very shy person. And that is one quality I share in common with Mr. Sharad Pawar also. So a lot of people may think whatever Praful Patel is, but by temperament, and therefore I was very hesitant that something like this pictorial biography on me is being presented this evening to the Honorable Rashtrapati ji. I do not want to say much except that my life's journey was greatly influenced on that eventful day of 17th August 1970, when I was just about 13 and a half, and that was the saddest day when my father passed away. He passed away in Mumbai, but as we truly belong to our Karma Bhumi Gondia in Maharashtra, when his body was being brought to Nagpur by a plane, YB Chauhan Sahab, VP Nayak, and all the illustrious leaders of that time were present. And Gondia to Nagpur is a two-hour journey by road. It was pouring rain. Roads were completely waterlogged from Nagpur to Gondia. And what would have taken 2 hours took almost 22 hours to reach, not because of the roads, but because lakhs of people all through the night in that blinding rain were waiting to just see the last of a person whom they had shared a lifetime with, and people crying. And the next day when there was a funeral, again I saw an outpouring of humanity and people actually feeling that they had lost one of their own. I think that was the defining moment of my life. And that is where I truly started feeling that how can one person be loved by so many unless and until he had touched the hearts of so many. And I also, as I grew up, I felt that life's journey certainly has to be not just a journey, but has to be eventful also. And of course, we are all human, we are not perfect. But in my own little way, I have tried to do whatever best I could. And I have had the great privilege of having a mentor like Mr. Sharad Pawar from a very early age. There was a time, Rashtrapati ji, when Pawar Sahib used to come to my house when I was in my short pants. But then there was, as life progressed, it turned out that I had a great chance to be mentored by him. And I must say that in the subsequent years, I've also had the privilege of knowing you also, Rashtrapati ji, and being mentored by you in our own way, as not only in the government, but even as Member of Parliament. We've seen you over the years. You've been very kind, affectionate. And that is why, one of the reasons why we are here this evening is because I would consider it my singular honor that Sharad Pawar ji, my mentor, unveils the book and hands over the copy to another mentor, Rashtrapati ji, who has also seen me grow over the years. So I don't want to make this long. As I said, I am basically, it's very difficult for me. So therefore, when
Mukesh Gandhi was compiling this book. Obviously, people want to write biographies. I said, I still don't think I'm right for a biography. And when you write a biography, then they say, it's also time to go home. So I don't want yet to go home. I still feel I have a lot more to do. And I would like to do much more, not for myself. I think God has been kind to me. I've had a very cherished upbringing. But I must say that my father and then my mother were the two most influencing factors in my life. I truly feel humbled that in this august Rashtrapati Bhavan, with the Rashtrapati Ji's blessings, we are all going to see a little bit more of Praful Patel. So I just don't want to go into beyond this, except to say that I'm honored, Rashtrapati Ji, for your time and for your consent, and Sharad Pawar Ji, Azad Saab, and Arun Jaitley Ji could not come because of an NDA meeting today, and there's also Parliament still going on because there's some constitutional amendment. But I think in spite of that, JP Nadda Ji, my dear friend, has come here, and he will of course be doing the honors. Once again, my gratitude to the Rashtrapati Ji, Sharad Pawar Ji, Nadda Ji, and Ghulam Nabi Azad Ji, and all of you friends and family who have come here this evening. Thank you so much. Jai Hind. Janab Rashtrapati Ji, aur aaj sham yahan tamam guest sahiban, main Praful Patel Ji ko 80s se janta hu, lekin ek baat unhone chhupaye rakhi aur aaj pehli dafa mujhe malum hua ki wo shahi bhi hai. तो जिंदगी में आदमी हमेशा कुछ न कुछ सीखता है. तो ये 35-40 साल के बाद मुझे मालूम है कि प्रफुल्ल पटेल शाही भी फील करते हैं. प्रफुल्ल पटेल जी अच्छे बिजनेसमैन भी हैं, स्पोर्ट्स पर्सन भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं और एक कामयाब पॉलिटिशियन. स्पोर्ट्स पर्सन के रूप में उन्होंने फुटबॉल में जो काम किया है सभी जानते हैं. ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के नेशनल प्रेसिडेंट रहे हैं और जो एजुकेशन में उन्होंने काम किया है, विशेष रूप से बूंदिया अपनी सोसाइटी के द्वारा जिसमें 1 लाख से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं, और बिजनेस जब ये करते थे तो तब मैं एमपी था, कुछ चीजें इनमें और मुझमें कॉमन थी. तब इनकी पैदाइश कलकत्ता में हुई थी और शिक्षा इन्होंने प्राप्त की बॉम्बे से, और इलेक्शन बूंदिया से लड़ते थे तब म्युनिसिपलिटी का, और बाद में एमपी होते रहे. और मैं खुद जम्मू कश्मीर में पैदा हुआ और काम दिल्ली में करता था, और एक ही प्रोविंस में, एक ही डिवीजन में, विदर्भा डिवीजन में पास पास में हम बाद में इलेक्शन लड़ते रहे. हाँ, ऑफ कोर्स स्पोर्ट्स में और बिजनेस में तो मैं हाथ नहीं डाला, उसमें पीछे रह गया, लेकिन जहां जहां भी इन्होंने हाथ डाला, चाहे स्पोर्ट्स में, चाहे बिजनेस में, चाहे एजुकेशन में या बाद में राजनीति में, हर जगह कामयाबी. ये ठीक है जो आपने लिखा है उड़ान, ये उड़ते रहिए आप, क्योंकि जहां भी जिस फील्ड में ये चले गए वहां उड़ते ही रहे. ये एक, मैं अगर कहूंगा कि एक सक्सेसफुल पॉलिटिशियन, सक्सेसफुल बिजनेसमैन, सक्सेसफुल एजुकेशनिस्ट, तो उसमें प्रफुल्ल पटेल जी का जरूर नाम आएगा. जब ये मंत्री बने, इससे पहले उसी मिनिस्ट्री में मुझे रहने का मौका मिला था, सिविलियन मिनिस्ट्री में. मैं अपने वक्त की सबसे बड़ी उपलब्धि समझता था कि हमने स्काईज को ओपन किया, ओपन स्काई पॉलिसी लाई, प्राइवेट तक ही तब जहाज चलते थे, लेकिन पूरी दुनिया के लिए हमने दरवाजे खोल दिए, प्राइवेट एयरलाइंस आई. लेकिन इनके उसके बाद 7-8 साल बाद ये मंत्री बने सिविलियन मिनिस्टर में, तो इन्होंने सबसे बड़ा अच्छा जो काम किया, FDI जो 40% था उसको 49% किया,
और जहाजों की जो संख्या थी वो तकरीबन 125 थी मेरे वक्त में, उसको इन्होंने बढ़ाकर 400 कर दिया। वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी इनके वक्त में। और इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे वक्त में तो इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए हमें सिर्फ सरकारी पैसे से काम लेना पड़ता था, लेकिन इनके वक्त में उस इंफ्रास्ट्रक्चर को जो एयरपोर्ट्स बनने का सिलसिला है वो प्राइवेट लोगों के द्वारा भी शुरू कर दिया। उसके बाद हैवी इंडस्ट्रीज में गए, वहाँ भी बहुत अच्छा काम किया। तो मैं आज के इस अवसर पर लंबा न कहते हुए मैं भगवान से अल्लाह से यही दुआ करता रहूँ कि आप इसी तरह से उड़ाने भरते रहे और कभी ग्राउंड न हुए। महामहिम राष्ट्रपति जी और यहाँ उपस्थित सभी प्रफुल्ल जी के शुभचिंतक, चहेते, मित्र, साथी, सज्जनवृंद, मेरा ये सौभाग्य है कि मुझे आज उनके इस पिक्टोरियल बायोग्राफी के अवलोकनार्थ जो कार्यक्रम हो रहा है उसमें बोलने का मौका मिला है। वैसे इसके लिए हमारे जो वरिष्ठ नेता है अरुण जेटली जी, उन्होंने इस कार्यक्रम में शिरकत करनी थी और उन्होंने प्रफुल्ल जी के बारे में कहना था। अब उनकी जगह पर मैं खड़ा हुआ हूँ तो मैं पता नहीं कि मैं कितना न्याय कर पाऊँगा विषय से, क्योंकि प्रफुल्ल जी का जो व्यक्तित्व है वो सर्वव्यापी, सभी को साथ लेकर के चलने वाला है और उनके साथ सभी लोगों ने लंबे समय तक काम किया है। तो ऐसे व्यक्तित्व को सही रूप में उसको चिन्हित करना और उसको रेखांकित करना यह बहुत कठिन कार्य होता है। तो मैं इसके प्रति जस्टिस कर पाऊंगा, न्याय कर पाऊंगा, यह मुझे मालूम नहीं। लेकिन ये बात ज़रूर है कि यहाँ जो सब लोग उपस्थित हैं ये भारत के चुनिंदा लोग हैं और महामहिम राष्ट्रपति जी के साथ शरद पवार जी और भारत के चुनिंदा लोग जब एक बायोग्राफी के अवलोकनार्थ शामिल होते हैं, आते हैं, तो वह अपने आप में प्रफुल्ल जी के व्यक्तित्व को बयान करता है और उनकी उपस्थिति को दर्ज करता है। हम सब जानते हैं कि प्रफुल्ल जी वैसे नेतृत्व करने की क्षमता तो सब में है और वह थोड़ी बहुत होती है, लेकिन प्रफुल्ल जी का जो व्यक्तित्व है और जो नेतृत्व करने की जो क्षमता है वो बहुत उसका बड़ा वाइड पर्सपेक्टिव है। कई लोग की सोच सूबे से बाहर नहीं निकल पाती, कई लोगों की सोच प्रोविंशियल होती है, कई लोगों की सोच क्षेत्रीय हो जाती है। बहुत बड़ा सोचें तो वो कोई किसी एक इशू पर देश के साथ अपने आप को जोड़ पाते हैं, लेकिन बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो देश और देश की समस्याओं के साथ अपने आप को आत्मसात करके एक दूर दृष्टि रख करके सोच सकते हैं, और वो प्रफुल्ल जी में है ऐसा मैं जरूर कह सकता हूँ। मुझे स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी कुछ विषय पर उनके साथ बातचीत करने का मौका मिला, तो मुझे कहीं भी उनके बातचीत के अंदाज में कभी भी राजनैतिक नहीं देखा। समटाइम्स व्हेन वी हैव कन्वर्सेशन एंड डिस्कशन वी सी पीपल हैव गॉट सम एजेंडा एंड सम हिडन एजेंडा आल्सो, बट व्हेन आई टॉक टू हिम आई फाउंड दैट ही वाज वेरी स्ट्रेट, he was very plain, very simple, and he was talking, taking into consideration what will be my stand and what should be my stand. mere taraf se soch rahe the, ye inki soch ki vyapakta maine dekhi. aur inke bare mein jaisa kaha bhi gulam nabi ji ne ki ye successful businessman hai, sportsman hai, educationist hai, ye sab kuch to hai, lekin isse sabse upar ye bahut acche insaan hai और इंसान के तरीके से, इंसानियत के तरीके से ये सब चीज़ों को देखते हैं। हमारी शुभकामनाएं हैं, ये गुलाम नबी जी के साथ मैं भी अपने आप को जोड़ता हूँ कि ये उड़ान उड़ती रहे और ऊंची ऊंचाइयों को छूती रहे, और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप ज़रूर आगे बढ़िए। A very special moment this evening. And there we have a lovely photograph. Ladies and gentlemen, Shri Sharad Pawar now presents the book Udaan to
Honorable President of India. Mahamahim Rashtrapati ji, Praful bhai ke baare mein aastha rakhne wale sabhi mahanubhav saathiyon, Praful bhai ke baare mein पिछले कई सालों में उन्होंने व्यक्तिगत, सार्वजनिक, राजनीतिक जीवन में जो कुछ योगदान दिया, वो योगदान इस किताब के माध्यम से आप सभी के सामने रखने का ये प्रयास है। ये कोई आत्मकहानी लिखी गई ये स्थिति नहीं है। आत्मकहानी लिखनी हो तो कई बातें छिपा सकते हैं, सब सच्चाई देने की कभी आवश्यकता नहीं होती, कन्वीनियंट बातें दे सकते हैं, मगर पिक्चरल किताब हो तो यहाँ कोई छिपाने की बात होती नहीं। और प्रफुल्ल जी की यह हैसियत है कि उनका जीवन, चाहे राजनीतिक जीवन हो या व्यक्तिगत जीवन हो, इसमें छिपाने की बात कोई नहीं थी। एक ही बात है कि वो व्यक्तिगत जीवन में कामयाबी उनको बहुत मिली, और उन्होंने एक बात छिपाने की शायद प्रयास किया कि इसमें वर्षा जी का जो योगदान है, वो योगदान उन्होंने सभी के सामने को रखने का प्रयास नहीं किया। मुझे खुशी है कि ये आज समाज में आप सब के साथ रहने का मौका मुझे भी मिला। जीवन के बहुत कम उम्र में उन्होंने सार्वजनिक जीवन में प्रवेश किया, गोंदिया के नगर परिषद के प्रमुख हो, देश के संसद के सदस्य हो, इसमें पिछले 25-30 सालों से उनका योगदान है। इनके पिताजी बहुत बड़े कर्मठ नेता थे, मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य थे, बाद में महाराष्ट्र विधानसभा के सदस्य बन गए। शिक्षा के क्षेत्र में उनका जो काम था, शायद बहुत कम लोगों को मालूम है, यहाँ बतलाया गया कि गोंदिया में शिक्षा संस्था है वो इसकी जिम्मेदारी आज प्रफुल्ल भाई संभालते हैं। गोंदिया इस डिस्ट्रिक्ट का पुराना नाम था भंडारा, आज ये भंडारा और गोंदिया दो अलग डिस्ट्रिक्ट हो गए। और एक समय ऐसा था कि भंडारा डिस्ट्रिक्ट यानी ये दोनों डिस्ट्रिक्ट में एक भी स्कूल की बिल्डिंग ऐसी नहीं है कि जिसको प्रफुल्ल भाई के पिताजी ने सहयोग किया, मदद की, उनकी आर्थिक ताकत इसके पीछे खड़ी रही। और इससे ईच एंड एवरी स्कूल बिल्डिंग इन दिस डिस्ट्रिक्ट हैज बीन कंस्ट्रक्टेड अंडर द ब्लेसिंग्स ऑफ प्रफुल्ल भाई फादर्स। वो महाराष्ट्र विधानसभा के सदस्य थे, महाराष्ट्र कांग्रेस के खजानची थे, और मुझे याद है कि वो खजानची थे तब मैं पार्टी का जनरल सेक्रेटरी था, और उनके साथ काम करने का मौका मुझे कभी कई बार मिलता था। अलग बातें थी उस जमाने में, कांग्रेस का नक्शा भी अलग था, और इसका मार्गदर्शन करने की जिम्मेदारी लेने वाले लोगों में इनके पिताजी थे। वही परंपरा आज प्रफुल्ल भाई ने शुरू की है। फर्क इतना ही है कि जब कोई समस्या संगठन में होती थी, आर्थिक संघर्ष में समस्या होती थी, कि इनके पिताजी हमेशा मदद करने के लिए आगे आते थे। इसमें थोड़ा बहुत सीखने की आवश्यकता उनको है। महाराष्ट्र के बाहर हर स्टेट में सभी सेक्शन से अच्छे रिश्ते रखने वाले हमारे सहयोगी इस माध्यम से उनको हमारे पार्टी में भी लोग जानते हैं। जो कोई जिम्मेदारी उन्होंने अपने कंधे पर ली पार्लियामेंट में आने के बाद,
वो कैसे की इसका दर्शन पूरे देश में होता है। आज हिंदुस्तान के हर शहर का एयरपोर्ट देखो तो दुनिया के कोई भी अच्छे शहर के जो एयरपोर्ट है और यहाँ के एयरपोर्ट पे कोई फर्क नहीं। और इसका 100% क्रेडिट प्रफुल्ल जी की जो दृष्टि थी, उनका योगदान जिसमें था, इस तरह से उन्होंने किया। जो कुछ काम उन्हें मिलता था वो हमेशा लगत से करने का उनका स्वभाव था और इस तरह से उन्होंने आज तक काम किया है। मुझे खुशी है कि आप हम सब लोग आज यहाँ इकट्ठा हुए और इनके बारे में जो किताब निकला इसका शुभारंभ महामहिम राष्ट्रपति जी के हाथ से होते हैं। मुझे विश्वास है कि जो काम की शुरुआत उन्होंने पिताजी का आदर्श लेकर की वही काम वो आगे भी करते रहेंगे और समाज के सभी तबके के हितों की रक्षा करना ये अपने फर्ज समझकर योगदान देंगे। यही कहकर मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। गुड इवनिंग श्री एच पी नादर, यूनियन मिनिस्टर फॉर हेल्थ श्री शरद पवार जी, गुलाम नबी आज़ाद, डिस्टिंग्विश मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, प्रफुल्ल पटेल जी, मुकेश गांधी, कंपाइलर ऑफ दिस बुक, डिस्टिंग्विश गेस्ट, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वेलकम यू टू राष्ट्रपति भवन on this happy occasion when we are associating ourselves with the release of a pictorial biography of our dear colleague Shri Praful Patel. All of us who are present here know him for quite some time, acquainted with his powerful contribution in our public life. As a number of speakers have pointed out, and he himself started with it, the tremendous influence of his father, who was a public figure and a freedom fighter, Congress leader in Maharashtra, has its impact, and which shaped his destiny for future life. I knew him for quite some time as Member of Parliament, and also I had the privilege of working with him in the Union Government under the Prime Ministership of Dr. Manmohan Singh for 8 years. He started in Civil Aviation Ministry and made, as Gulam Nabi Ji, another former Civil Aviation Minister, pointed out, that made some very fundamental changes in the civil aviation policy and its practical implementation. Later on, he was entrusted with the responsibility of heavy industries, and with equal elan and flavor, he conducted as the Minister of Heavy Industries and made his mark. One quality which I noticed, and I noticed particularly I lack in it, that he was never provoked in Parliament. Whenever attempts will be made to provoke him, with his disarming smile, he will disarm everybody, and of course he will respond to the issues which are being raised. It's a good idea to have the biographical sketch in the pictorial albums, as a picture tells a story which thousands of words will require to narrate. Therefore, I have no doubt it will attract the attention of the readers, and they will find many aspects of his multifaceted career. Of course,
it will move further, and sure, he will not have to ground himself. He will be on the wings as long as necessary. I wish him all success in future endeavors, and my best wishes to him, and I share the pleasant moment with his friends who have thought it prudent to bring out this publication. Thank you, ladies and gentlemen. Jai. आदरणीय राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी का मैं सर्वप्रथम आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उन्होंने आज की शाम राष्ट्रपति भवन के इस भव्य समारोह के द्वारा प्रफुल्ल पटेल जी के जीवन पर आधारित यह फोटोबायोग्राफी चित्र कथा की पहली प्रत माननीय श्री शरद पवार जी के हाथों से स्वीकार की और मैं माननीय शरद पवार साहब का भी इस उड़ान बुक के विमोचन करने के लिए उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं और उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूं। यहां पर आए हुए माननीयवर गुलाम नबी आजाद जी, जेपी नड्डा जी और सभी महानुभाव जो यहां आकर के इस भव्य प्रसंग की शोभा बढ़ा रहे हैं, उनके लिए मैं आप सबसे बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, आपका आभार मानता हूं। प्रफुल्ल पटेल जी के मित्र, उनके परिवारजनों को और मीडिया के दोस्तों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं और आभार व्यक्त करता हूं। मैंने प्रफुल्ल पटेल जी के जीवन पर आधारित ये चित्रकथा फोटो बायोग्राफी का कई वर्षों से संग्रहित कर रहा था, पर आज इस उड़ान बुक को आदरणीय राष्ट्रपति जी ने इस भव्य समारोह में संग्रहित अनुग्रहित करके उड़ान को एक नई उड़ान दी है और इससे हम अपने आप को धन्य मानते हैं। और मैं अंत में इतना ही कहूंगा प्रफुल्ल पटेल जी के बारे में कि पैदा न हो जमी से नया आसमां कोई, दिल प्रफुल्लित है आपकी रफ्तार देखकर। धन्यवाद।